ये नन्हे फरिश्ते, ये जीते सितारे, ये मासूम चेहरे, ये नूरी नज़ारे, कहीं दर्द न पहुँचे, कहीं खौफ न आए, कहीं पलकों पे जगमग सितारे सजाए। मोहब्बत की चादर में लिपटे रहे ये, दुआ के हर गम से बचते रहे ये। अस्सलामुअलैकुम। आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन जो है वो है बच्चों की कोल्ड और कफ में किस तरह से उनकी देखभाल की जाए। मैं हूँ डॉक्टर जैतून शहजाद, आपकी मेज़बान, और आपके मेरे ब्लॉग में खुश आमदीद है। अक्सर बहुत ज़्यादा बच्चे होने के बावजूद भी माएँ परेशान रहती हैं कि किस तरह से बच्चों की देखभाल की जाए कोल्ड एंड कफ में। मुकम्मल 3 स्टेप गाइडेंस की जाएगी आपकी इसमें, जिसमें पहला स्टेप हमारा आता है मेडिकेशन। डिस्क्लेमर, उम्मीद है कि आपने पढ़ लिया होगा। अपने डॉक्टर से ज़रूर रुजू करें अगर बच्चे की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए। लेकिन शुरुआती मामलों में अगर बच्चे का ज़ुकाम, कफ़ और फ्लू इतना ज़्यादा नहीं है तो आप उसको घर में खुद ही मैनेज कर सकती हैं। जिनमें हमारे पास सबसे पहले आ जाते हैं सिनाइल ड्रॉप्स। ठीक है, ये सिंपल जो आपके सोडियम और वाटर के कॉम्बिनेशन होता है कुछ रेशोज़ के साथ, जो कि बच्चों के नाक के अंदर आप 1 से 2 कतरे रात को सोते वक़्त या दोपहर में सोते वक़्त उनके डाल देते हैं, जिसकी वजह से बच्चे का जो नोज़ होता है क्लियर हो जाता है और बच्चे को साँस लेने में आसानी होती है। अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा ज़ुकाम हो रहा है, नाक बहुत ज़्यादा बह रही है, तो आप इसके लिए सक्शंस भी यूज़ कर सकती हैं। मैनुअल सक्शंस भी मिलते हैं, मेरे पास यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सक्शन है। वैसे इलेक्ट्रिकल सक्शन ज़्यादा ईज़ी होता है। इसके सिंपल होते हैं, चार्जिंग करनी होती है, सिंपल ऑन एंड ऑफ का बटन होता है। बच्चे के नाक में आपने 45 डिग्री के एंगल पे ये डालना होता है और ये सारा जो बच्चे का जो नाक बह के आ रहा होता है, उसको सक कर लेता है, बच्चे की नाक क्लियर कर देता है। ये है कि आपने इसको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना, दिन में 5 से 6 दफ़ा यूज़ करें, तो बच्चे क्या कहते हैं नाक क्लियर होता है और बच्चे को साँस लेने में आसानी होती है। ठीक है, ये सक्शन करने के बाद आप ड्रॉप्स डाल सकते हैं दोपहर में और रात के वक़्त सोते वक़्त जब बच्चा सो रहा होता है। ये सिंपल सी साथ में इसकी छोटी-सी चार्जिंग वायर आती है, जो कि आप किसी भी डॉक्टर के अंदर डाल के आप यूज़ कर सकते हैं। चाहे मैनुअल हो या इलेक्ट्रिकल, दोनों में इस चीज़ का ख़्याल रखना होता है कि हर 1 या 2 दफ़ा यूज़ करने के बाद आपने इसको क्लीन करना होता है। साथ में इसके फ़िल्टर मिलते हैं जो कि एक स्पंज टाइप होता है, जो कि आपको इसको चेंज करना होता है जब वो स्टिकी हो जाए। ठीक है, फिर तीसरे नंबर पे ये कि अगर बच्चे को बुखार बहुत ज़्यादा चढ़ रहा है तो आप उसके लिए पैराडोल यूज़ कर सकते हैं। डब्ल्यूएच की रिकमेंडेशन के हिसाब से अगर 3 दिन तक बच्चे को हल्का या थोड़ा-सा तेज़ बुखार है, आप उसके लिए पैराडोल का इस्तेमाल कर सकते हैं, दे सकते हैं। लेकिन अगर उसके बावजूद नहीं उतरता, फिर डॉक्टर से रुजू करने की ज़रूरत होती है। अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा बलगम, बहुत ज़्यादा नाक बह रहा है, ठीक है, तो फिर और कान में या गले में कहीं दर्द हो रहा है, तो उसके लिए फिर एंटीबैक्टीरियल देने की ज़रूरत होती है, जो कि डॉक्टर के मशवरे के हिसाब से ही यूज़ करनी चाहिए। ये मेरे पास यहाँ पे केनियन ब्रांड है और बाकी मैंने आपको जो पहले दिखाए थे वो पाकिस्तानी ब्रांड्स थे, आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद ये होता है कि अगर बच्चे की तबीयत इस तरह से होगी कि उसको साँस लेने में मसला आ रहा है, उसकी साँस रुक रही है, रात को वो तड़प रहा है, तो बच्चे को नेबुलाइज़ कराने की ज़रूरत होती है। कभी-कभी ये भी फ़ायदा होता है कि स्टीम लेने से, नॉर्मल स्टीम या लौंग डाल के भी लेने से बच्चे की नाक खुल जाती है, तो दूसरी चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर आपको कंप्रेसर नेबुलाइज़ेशन मशीन यूज़ करनी चाहिए। जब बच्चे को आपने नेबुलाइज़ करना हो तो आप उसके लिए सलाइन सॉल्यूशन का यूज़ करें, नॉर्मल वाटर का ना यूज़ करें। ठीक है, ये बच्चे का नाक खुलने में ज़्यादा मदद करता है। उसके बाद आ जाते हैं हमारे पास बेल्टोलिन सॉल्यूशंस होते हैं, ट्यूब्स भी मिलती हैं, ड्रॉप्स भी मिलते हैं, मेरे पास ये ड्रॉप्स हैं। ठीक है, ये साल्बुटामोल केमिकल होता है जो कि अस्थमा यानी कि दमा, शुरुआती जो आपकी ब्रीथिंग बच्चे की रुक रही होती है उसको फटाफट क्विक रिलीफ करने के लिए यूज़ होता है। ये जो है आप डॉक्टर की हिदायत के साथ ही यूज़ कर सकती हैं मेंटोलिन। अकेले में बिल्कुल भी यूज़ ना करें और ना बार-बार यूज़ करें। ठीक है? अब बच्चे के कान की तरफ आ जाते हैं। अगर बच्चे के कान में दर्द हो रहा है तो उसके लिए एंटी बैक्टीरियल ड्रॉप्स मिलते हैं, जो कि आप डॉक्टर की हिदायत के साथ ही यूज़ कर सकते हैं। खुदा के लिए बच्चे के कान में गर्म करके तेल या नॉर्मल तेल मत डालें, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे केसेस इस तरह से आते हैं हॉस्पिटल में जहाँ पे बच्चे का एयर ड्रम, कान का पर्दा डैमेज हो चुका होता है। शायद अब के लोगों की जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो इतनी मजबूत नहीं है जितने पिछले लोगों के होते थे, तो काइंडली पुराने वाले एक्सपेरिमेंट मत कीजिए। ये मैंने अपने बच्चे की छोटी-सी ट्रे बना के रखी हुई है ताकि मुझे कोई भी चीज़ लेने के लिए इधर से उधर जाना ना पड़े, क्योंकि मेरा फर्स्ट एड बॉक्स और मेडिकेशन बॉक्स अलहदा होता है। मैंने इधर टिश्यू पेपर रखे हुए हैं और बच्चे की नाक पे ना पेट्रोलियम जेली लगाते रहें, दिन में 5 से 6 दफ़ा लाज़मी लगाएँ। बहुत ज़्यादा नहीं लगानी, हल्की-फुल्की लगानी है ताकि बच्चे का नाक ना छिले। अगर आप बच्चे की चेस्ट पे विक्स लगाना चाहती हैं तो आप लगा सकती हैं, और इसके अलावा बच्चे की नेक पेन के लिए आपने ये करना है कि अगर उसके गले में दर्द हो रहा है, शॉर्ट जो गले हुए होते हैं, आप सरसों के तेल, जैतून का तेल का इस्तेमाल कर सकती हैं।
सर्दियों में भी और गर्मियों में भी, क्योंकि ये है गर्म होते हैं और गर्माइश और ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज़ करते हैं, जिससे अफाका होता है। अब हम वीडियो के दूसरे सेक्शन की तरफ आ जाते हैं, जो है न्यूट्रिशन। आम दिनों में भी बच्चों की सेहत का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन जब बच्चों की तबीयत ख़राब हो जाती है तो उनकी नीड के हिसाब से उन्हें खाना देना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी ओट, जिनमें ओट पॉरेज सबसे बेहतरीन है। ओट पॉरेज जो है कंफर्टिंग फूड आता है, यानी कि इजी ऑन स्टमक होता है, इजीली डाइजेस्ट हो जाता है। जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, आपने ऐसे ही बनाना है, इस तरह बच्चे के लिए आसानी हो जाती है। और जो होता है वो इम्यून बूस्टिंग प्रॉपर्टीज़ रखता है, क्योंकि इसके अंदर बीटा ग्लूकन, जिंक और सेलेनियम होता है। बीटा ग्लूटन भी इम्यूनिटी बूस्टिंग करता है, सेलेनियम भी इम्यूनिटी बूस्टिंग करता है, और जिंक जो है वो इन्फेक्शन के ख़िलाफ़ लड़ता है। अगर आप इसमें केला डाल दें तो और मज़ीद जिंक, पोटेशियम, सेलेनियम, फाइबर्स और कैल्शियम बच्चे को मिलते हैं, ताकि बच्चे की जो है न्यूट्रिशन पूरी रहे और ग़िज़ायत पूरी रहे, बच्चे की ताकत जो है बहाल हो। केला भी जो होता है वो ईज़ी ऑन स्टमक होता है। बच्चे की जब भी तबीयत ख़राब हो या बड़ों की भी, तो ऐसे खाना खाना चाहिए जो ईज़ी ऑन स्टमक हो, यानी कि आसानी से हज़म होने वाले हो। क्योंकि आसानी से हज़म होने वाले खाने की वजह से बच्चे को उल्टी नहीं होती। अक्सर मैं कहती हूँ कि बच्चे को उल्टियाँ भी लगी हुई हैं, एक्चुअली उल्टियाँ नहीं लगी होती। आप इतनी हैवी और ठोस ग़िज़ाएँ दे रही होती हैं जो कि स्टमक के लिए हैवी होती है, जिसकी वजह से बच्चे का जो मैदा होता है वो उसको उगल देता है, क्योंकि वो हज़म नहीं कर पा रहा होता। ये देखिए जी, बहुत टेस्टी बना होता है, बच्चे बड़े शौक से खाते हैं। देखिए मेरा बेटा कितने शौक से खा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। हनी, शहद, इसके बारे में तो कुरान में भी आया है कि ये शफ़ा का मरकज़ है। ठीक है, इसको आप काली मिर्च के साथ इस्तेमाल करें। इसकी एंटी बैक्टीरियल, एंटी वायरल, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ है। इसके अलावा इसके अंदर पेपरीन होता है, विटामिन सी होता है, जो कि इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पे काम करते हैं। अच्छा, ये ना गले के ऊपर एक कोट बना देता है, जिसकी वजह से जो खांसी आने की जो फ्रीक्वेंसी होती है, उसकी जो सिवियरिटी ना वो रिड्यूस कर देता है ये। शहद जो है ये 6 महीने से कम उम्र बच्चों को नहीं देना, क्योंकि उनका स्टमक इसलिए नहीं बना होता। 6 महीने से ऊपर के बच्चों को आप दे सकते हैं। इसके अलावा हमारे कहवे से बढ़ के और क्या बेहतर हो सकता है। बच्चों को कुछ घूंट ज़रूर दें, जिससे बच्चे के जो खाना होता है वो हज़म भी होता है, बच्चे के पेट में दर्द नहीं होता। अच्छा जी, हमारे आ जाते हैं फिर उसके बाद बॉयल एग। अगर बच्चे आपके वैसे ही खा लेते हैं इज़ गुड, अगर वैसे ही तो मैश करके दे दें या सैंडविच बना के दे दें, ठीक है। हाफ़ बॉयल एग भी जो होता है वो भी बहुत अच्छा रहता है। अच्छा, एग क्यों खाना चाहिए? एग में प्रोटीन है, और प्रोटीन जो होता है बिल्डिंग ब्लॉक के तौर पे काम करता है। इसके अलावा इसके अंदर होता है जिंक, जिंक का आपको मैंने पहले भी बताया कि ये इन्फेक्शन अगेंस्ट लड़ता है। विटामिन डी भी होता है अंडे के अंदर, जो कि हमारा इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। वंस अगेन अंडा भी उन खानों में आ जाता है जो कि आपके स्टमक पे इजी होता है, बच्चों को दे सकते हैं। आपने अक्सर बच्चों का देखा होगा कि जब उनकी तबीयत ज़रा से भी ख़राब होती है तो उनका 1 से 2 या आधा किलो वज़न लाज़मी कम होता है। तो उसके अंदर प्रोटीन इनटेक करवाना बच्चों को बहुत लाज़मी होता है, ताकि उनका वज़न ज़्यादा ना गिरे। थोड़ा गिरे बच्चे की जो है, क्योंकि प्रोटीन बिल्डिंग ब्लॉक के तौर पे काम करता है, जिससे हमारे तो में ईंटें काम करती हैं। प्रोटीन हमारी बॉडी में, बच्चों की बॉडी में ये काम करता है, तो आप इन्हें लाज़मी देना, तो बच्चे का जो स्ट्रक्चर है, उसकी जो बिल्डिंग है वो बनता रहे, बच्चे में कमज़ोरी फ़ील ना हो। अक्सर बच्चों की टाँगों में भी दर्द होना शुरू हो जाता है, उसके लिए आप मालिश कर सकते हैं, ठीक है। तेल गरम करके भी कर सकते हैं और नॉर्मल में भी कर सकते हैं, बच्चे के लिए बहुत बेहतर रहता है। बच्चा अगर बीमार भी हो तो भी उसको डिफरेंट तरह के खाने बना के दें, ताकि उसका दिलचस्पी बाकी रहे खाने में। उसके बाद हमारे पास आ जाता है शोरबा, स्ट्यू आ जाता है, इसमें पाए नहारी, काले चनों का शोरबा या कोई भी ग्रेवी आता है, जिससे ताकि बच्चे का नाक खुले, ठीक है, उसकी खाने की नली खुले, सादे लफ्ज़ों में। अगर बच्चे मोशन आ रहे हैं तो आप उसके अंदर ओआरएस दे सकते हैं, ताकि बच्चे में पानी की कमी ना हो, लेकिन लो ऑस्मोलैरिटी वाले देने, हाई ऑस्मोलैरिटी वाले नहीं देने, बच्चों वाले देने हैं। अगर बच्चे को मोशन लगे उसके लिए स्मक्टा और इन्फ्लोरा का शाशी आप यूज़ कर सकते हैं, जो कि बच्चे के मोशन रोकने में काम आते हैं। ये जो स्मक्टा इन्फ्लोरा है ना, ये आपने डॉक्टर की हिदायत के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसको आप खुद घर में भी बना सकते हैं और ख़ुद से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या पीडियाश्योर का पानी भी ले सकते हैं। अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो आप पीडियाश्योर का पानी लें, अदरवाइज़ आप ना लें। या मैं अपने बच्चे को स्टीम दिला रही हूँ और मैं उसको खुद से भी लेना सिखा रही हूँ। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये आ जाती है कि बच्चा बीमार होता है, उसको कमरे में अक्सर होती है माएँ अपने बच्चों को ना बंद कर देती है, जी बेड पे लेटे रहो, जी सोफ़े पे बैठे रहो, एक जगह बैठे रहो। बच्चे जो है ना वो एक जगह बैठने के लिए नहीं बने, उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है हमसे, उनको लेके जाएँ बाहर। चाहे आप 5-10 मिनट के लिए लेके जाएँ, ताकि उनका ब्रेन फ्रेश हो, उनका माइंड फ्रेश, बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी होता है।
बाहर फ्रेश एयर से उनको और ज़्यादा तवानाई मिलती है, बाहर सनलाइट में विटामिन डी मिलती है, आजकल सबको ही कितने ज़रूरी है। बच्चे का माइंड फ्रेश हो जाता है, बच्चा और ज़्यादा एक्टिव हो जाता है बनिस्बत बीमार लगने के। या मैं अपने बच्चे के साथ बाहर आई हूँ, वो बहुत खुशी-खुशी डिफरेंट फ्लावर करके मुझे दे रहा है कि देखिए कितने कलर्स के हैं मम्मा, देखिए कितने प्यारे-प्यारे कलर्स हैं। उसके बाद ही हम एक्सप्लोर करने लगे कद्दू की बेल को, तो वो बड़ा खुश हो रहा था देख के, तो मैं उसको पॉइंट करा रही थी। डिफरेंट तरह के पौधों के नाम जितने मुझे पता है मैं उसको भी सिखाती हूँ या खुद सीख के भी और सिखाने की कोशिश करती हूँ। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अपनी माँ, बहनों, बेटियों, भाइयों, यहाँ तक कि हर तरह के टीनेजर्स, बड़े और बूढ़ों के साथ भी शेयर करें ताकि हर किसी के पास ये इल्म की दौलत पहुँच सके। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह, अपना ख़्याल रखें। बहुत-बहुत शुक्रिया आपका अब तक देखने के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।